हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो ये एसएससी CHSL 2019 वालों के लिए गुड न्यूज़ है कि आपका स्किल टेस्ट का रिज़ल्ट आ गया है। आप सब लोग जाकर अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं और आपके लिए जो डिटेल्स ऑफ एरर परसेंटेज ऑफ द कैंडिडेट्स इन टाइपिंग टेस्ट विल बी अपलोडेड ऑन कमीशन वेबसाइट ऑन 9/3/2022। यानी आपकी 9 मार्च को आपकी जो एरर परसेंटेज है वो आपको कमीशन की वेबसाइट पर अपीयर हो जाएगी, यानी आप वहां से देख सकते हैं। और ये अवेलेबल होगी आपको 9/3/2022 से 31/3/2022 तक। चलिए, तो अब अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। जिसका भी सिलेक्शन हुआ है कंग्रेचुलेसन्स, एंड जिसका नहीं हुआ है तो थोड़ा दुख की बात है। कहीं ना कहीं क्या प्रॉब्लम रह गई, आपकी क्या कमी रह गई उसको देखिए। और आने वाला SSC CGL उसके लिए अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। 2021 के लिए आप शायद CGL के लिए बने हो सकता है। चलिए, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू फॉर वॉचिंग।